Hello students, welcome back. In this video we are going to learn about cash book with the column of bank and discount. अब तक हमने cash and bank columnar cash book, cash and discount columnar cash book के sums कर लिए हैं, simple cash book के sums भी solve कर लिए हैं. अब two columnar का third part, columnar cash book with the column of bank and discount, उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे और उसका हम सम सॉल्व करेंगे. इन दिस टाइप ऑफ कैश बुक बैंक कॉलम एंड डिस्काउंट कॉलम आर केप्ट. व्हेन द पेमेंट इज मेड थ्रू चेक एंड द डिस्काउंट इज रिसीव्ड, और व्हेन द अमाउंट इज रिसीव्ड बाय चेक एंड द डिस्काउंट इज अलाउड टू रिकॉर्ड सच डिस्काउंट एंड बैंक ट्रांजेक्शन, बैंक एंड डिस्काउंट कॉलमनर कैश बुक इज प्रिपेयर्ड. As bank is a person, only the rule of personal account is applicable to the bank column. As discount is an income or expense, rule of nominal account is applicable. This type of cash book is normally prepared where the most of the transactions are made through check. At the end of given period, the cash book is closed and closing bank balance or overdraft is worked out. On the debit side of the cash book, discount allowed. On the credit side, discount received are recorded. उसके बाद उसका format दिया गया है, format of bank and discount columnar cash book. First column is for date, another is for particular receipt or income. उसके बाद receipt number, LF number, discount allowed and bank amount. Similarly with credit side, date, payments, voucher number, LF number, discount received and bank amount. Transactions of check issued and received, bank charges, bank commission, bank interest, etc. are recorded in the same manner as are recorded in cash and bank columnar cash book. Here the cash column is not maintained. Hence, when the check is deposited in the bank, on that date it is recorded on the debit side of the cash book in the bank column. Similarly, the date on which the check is issued, it is recorded on the credit side of the cash book in the bank column. In this type of cash book, in bank column we find the closing balance or overdraft. The total of discount allowed column is debited to the discount allowed account in the ledger, whereas the total of discount received column is credited to discount received account in the ledger. This type of cash book is not very popular because cash transaction do take place to some extent in any business along with the bank transactions. Here cash column is not maintained to record cash transaction. To remove such limitation, three columnar cash book is maintained, in which three columns for cash, bank and discount are maintained on the both side of the cash book. यहाँ पे दो कॉलम बनाई जाती है, बैंक एंड डिस्काउंट. जिसी भी बिजनेस में ज्यादातर ट्रांजेक्शन बैंक के थ्रू या तो फिर चेक के थ्रू होते हैं, ऐसे बिजनेस फर्म जो है वो इस तरह की कैश बुक मेंटेन करते हैं. सो लेट्स स्टार्ट विद द इलस्ट्रेशन नंबर 5. फ्रॉम द फॉलोइंग ट्रांजेक्शंस प्रिपेयर बैंक एंड डिस्काउंट कॉलमनर कैश बुक इन द बुक्स ऑफ सुरेश स्टोर्स 2015 जून 1st. बैंक ओवरड्राफ्ट ₹12,000. यहाँ पे बैंक ओवरड्राफ्ट है, यानी कि बैंक की कौन सी बैलेंस है, क्रेडिट बैलेंस. बैंक ओवरड्राफ्ट मींस क्रेडिट बैलेंस ऑफ बैंक. बैंक बैलेंस मींस डेबिट बैलेंस ऑफ बैंक अकाउंट. ओवरड्राफ्ट है इसलिए हम लिखेंगे ऑन द क्रेडिट साइड ऑफ कैश बुक 2015 जून 1 बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन इन द कॉलम ऑफ बैंक ₹12,000. क्लियर. नेक्स्ट इज गुड्स ऑफ ₹9,000 सोल्ड टू नीला एट 10% रेट डिस्काउंट. नीला गेव अ चेक आफ्टर डिडक्टिंग डिस्काउंट विच इज डिपोजिटेड इन द बैंक. 9,000 के जो गुड्स हैं वो नीला को सेल किए हैं और 10% रेट डिस्काउंट के साथ. सो द अकाउंटिंग एंट्री विल बी रेट डिस्काउंट जो है वो कहीं पे भी रिकॉर्ड नहीं होगा. वी विल रिकॉर्ड ओनली द नेट अमाउंट इन द कॉलम ऑफ बैंक. सो डेट 7 टू सेल्स अकाउंट, क्योंकि ये कैश सेल है, फिक्स पेमेंट इज मेड विद चेक. सो टू सेल्स अकाउंट इन द कॉलम ऑफ बैंक 81,000 विच इज नेट अमाउंट.
9000 के गुड्स विथ 10% रेट डिस्काउंट. सो 900 डिडक्टेड फ्रॉम 9000, सो वी विल गेट 8100 एज नेट अमाउंट. ओके, सो द नेट अमाउंट इज ओनली रिकॉर्डेड इन द कॉलम ऑफ पे. रेट डिस्काउंट इज नॉट रिकॉर्डेड. अगर यहाँ पे कैश डिस्काउंट होता तो हम रिकॉर्ड करते. नेक्स्ट इज डेट 14. चेक ऑफ रुपीज 5000 इश्यूड टू नैना इन फुल सेटलमेंट ऑफ अकाउंट ऑफ 5050. नैना को हमने चेक दिया है 5000 का, इसके बदले 5050 वो हमारे पास से मांग रही थी, उसके बदले हमने उसको सिर्फ 5000 का चेक दिया. तो 50 रुपीज इज बेनिफिट यानी कि डिस्काउंट रिसीव फॉर द बिजनेस. सो द अकाउंटिंग एंट्री द इफेक्ट विल बी डेट 14 बाय नैना अकाउंट. डिस्काउंट कितना मिला हमें, हमें उसको देना था 5050, हमने उसको दिया है सिर्फ 5000 का चेक दिया. सो 5000 इन द कॉलम ऑफ बैंक, 50 इन द कॉलम ऑफ डिस्काउंट रिसीव्ड यानी कि 50 जो हमने उसको कम रुपए दिए हैं विच इज डिस्काउंट रिसीव्ड फॉर बिजनेस. ओके क्लियर. नेक्स्ट इज डेट 16, कमीशन ऑफ रुपीज 1100 पेड बाय चेक. कमीशन पे डेट 16 बाय कमीशन अकाउंट इन द कॉलम ऑफ बैंक 1100. उसके बाद है विपुल हैज गिवन अ चेक ऑफ रुपीज 11000 towards amount payable of 11,125 in full settlement of account. अब विपुल ने हमें चेक दिया है 11,000 का, हम उस विपुल के पास से मांग रहे थे 11,125. विपुल चेक हमें दे रहा है, हमारे पास रुपए आएंगे, बैंक बैलेंस विल बी इंक्रीज. That's why it is recorded on the debit side, receipt side of cash book. Date 20, कौन दे रहा है, टू विपुल अकाउंट. कितने दे रहा है, जितने दे रहा है उतने बैंक अकाउंट में 11,000. डिस्काउंट हमने उसको कितना दिया, 125, क्योंकि हमें विपुल से लेने थे 11,125. विपुल ने फुल सेटलमेंट करके 11,000 का ही चेक दिया, सो द डिस्काउंट इज 125. नेक्स्ट इज गुड्स ऑफ रुपीज 4000 सोल्ड टू चंदूलाल एट 10% रेट डिस्काउंट एंड 10% कैश डिस्काउंट. चंदूलाल मेड पेमेंट इमीडिएटली बाय चेक. चेक इज डिपॉजिटेड इन द बैंक. अब 4000 के गुड्स 10% रेट डिस्काउंट यानी कि फर्स्ट ऑफ ऑल 400 इज डिडक्टेड फ्रॉम 4000, सो वी विल गेट द नेट अमाउंट 3600. ओके, उसके बाद उसके ऊपर 10% जो है वो कैश डिस्काउंट देना है. किसके ऊपर, 3600 के 10% विच इज 360. दिस इज द डिस्काउंट अलाउड, क्योंकि ये क्या है, सेल है. अगर सेल होगा तो डिस्काउंट अलाउड होगा, अगर परचेस होगा तो डिस्काउंट रिसीव होगा. सो डेट 24 टू सेल्स अकाउंट 4000 के गुड्स, 4000 के गुड्स माइनस 10% जो है ट्रेड डिस्काउंट यानी कि 400, अब कितने बचे 3600 माइनस 10% कैश डिस्काउंट विच इज 360. अब हमें मिलेंगे 3220. तो ये जाएगा 10 कॉलम में. क्लियर, 3240 विच इज रिकॉर्डेड ऑन द कॉलम ऑफ बैंक and 360 which is discount allowed to Chandula. So this is expense for the business, that's why recorded in the column of discount allowed, 360. Next is date 26, rupees 1800 paid to Devanshi by check. Devanshi ko humne pay kiye rupees 1800. Date 26 by Devanshi account in the column of bank 1800. Next is check issued by Vipul is dishonored. अब कोई भी चेक अगर dishonored हो रहा है तो उसकी opposite effect यहाँ पे होगी. हमने जब उसने हमें चेक दिया था तो हमने यहाँ पे एंट्री की थी
डेबिट साइड। अब डिसऑनर हो रहा है यानी कि हमें पैसे नहीं मिलने वाले, तो इसकी ऑपोजिट एंट्री पे रिसिप्ट साइड पे लिखा है तो हम कहाँ पे लिख देंगे ये पेमेंट साइड पे, डेट 28 बाय रिसीवेबल अकाउंट एंड अमाउंट इज 11,000। क्लियर। अब ये सब यहाँ पे हो रहा है कंप्लीट। अब इसकी क्लोजिंग करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल टोटल ऑफ क्रेडिट साइड इज मोर बिकॉज द सम इज कैप विद द बैंक ओवरड्राफ्ट। बैंक की कुछ बैलेंस ही नहीं है कि डेबिट साइड रिसिप्ट साइड की पेमेंट बैंक की अमाउंट ज्यादा हो, इसकी अमाउंट ज्यादा है बैंक ओवरड्राफ्ट। सो द टोटल ऑफ क्रेडिट साइड इज मोर विच इज 30,900। सेम टोटल विल बी अप्लाइड हियर 30,900 माइनस 3,240 माइनस 11,000 माइनस 8,100। सो द क्लोजिंग बैंक बैलेंस इज 8,560। दिस इज द बैलेंस कैरी फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट मंथ 8,560 ट्रांसफर टू द नेक्स्ट मंथ जुलाई फर्स्ट बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन 8,560। टोटल डिस्काउंट अलाउड इज 125 + 360 = 485। टोटल डिस्काउंट रिसीव्ड इज 50 as it is। क्लियर। तो ये सब यहाँ पे कंप्लीट होता है। आपको अपने नोटबुक में ये सब लिखना है एंड जो भी हमने अब तक सीखा है उसको रिवाइज करते रहना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में विद 3 columnar केस बुक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड हैव अ नाइस डे।